राम राम बच्चों। कलयुग में नाम जप का बहुत विशेष महत्व है। नाम जप के प्रभाव से अनेक संतों ने भगवान को प्राप्त कर लिया और भगवान के मुकुट मणि बन गए। ऐसे ही मारवाड़ में यानी राजस्थान में एक फूलीबाई जाटनी हुई है। वह भगवान का नाम लेती थी। उसका काम था गोबर की थेपड़ी थापने का। वह गोबर की थेपड़ी थापती थी। किसी ने उसकी एक थेपड़ी चुरा ली तो वह उसके यहाँ गई और बोली कि तूने मेरी थेपड़ी ले ली। उसने कहा मैंने तो नहीं ली। अगर मैंने ली है तो उसकी क्या पहचान है तेरे पास? फूलीबाई ने कहा थेपड़ी लगाओ कान से। उसने कान से लगाया तो उसमें राम राम की ध्वनि निकल रही थी, क्योंकि फूलीबाई जो भी काम करती थी वो राम राम करती थी। थेपड़ियाँ थेपती थी तो नाम जप उसका हमेशा कंठ से निकलता रहता था। उसका नाम जप अखंड चलता रहता था। तो थेपड़ी में नाम जप हो रहा था। उसने आश्चर्य से कहा इसमें तो राम राम हो रहा है। फूलीबाई ने कहा यही तो मेरी पहचान है, ये मेरी थेपड़ी है। फूलीबाई भगवान की जबरदस्त भक्ति। ऐसा सुन करके एक बार जोधपुर दरबार ने उसको बुलाकर रनिवास में इस वास्ते भेजा कि रानियों को सत्संग नहीं मिलता, अतः ये बाई वहां चली जाए तो कुछ सत्संग हो जाए। राजा ने फूलीबाई को अपनी बहन बना रखा था। तो फूलीबाई रनिवास में आई। फूलीबाई तो गांव की सीधी सादी भक्ता थी। तो बेचारी फूलीबाई ऊंचा ऊंचा घाघरिया पहने ग्रामीण वेश में रनिवास में चली गई। उनमें तो कोई दिखावा था नहीं। उसको देखकर सब रानियां हंस पड़ी कि क्या तमाशा आई है। तो फूलीबाई अपनी सीधी सादी भाषा में बोली, ए गहणो गांठो तन की शोभा काया काचो भांडो, फूली कहे ते बैठी काई राम बजो ते रांडो। ये सुंदर गहने पहन करके तुम बैठी हो, राम राम क्यों नहीं करती हो? क्या करोगी काया काचा भांडा? मतलब इस शरीर का क्या करोगी? जब नाम जप के लिए भगवान ने भेजा है तो वो तो करती नहीं। न जाने ये शरीर कब छूट जाए। ऐसे में बैठकर भजन नहीं करो तो आप क्या कर रही हो? बैठी राम राम करो ना। फूलीबाई को कोई भय नहीं था कि मैं रानियों के सामने ऐसी लैंग्वेज कैसे बोल रही हूँ, क्योंकि जो भगवान के भक्त होते हैं ना, वो निडर होते हैं, किसी से नहीं डरते। वो सच्ची सच्ची बात कहने में कभी नहीं डरते। फूलीबाई के नाम जप का जबरदस्त प्रभाव था। नारायण नारायण नारायण।